Hey guys and welcome back to my channel. If you're new to this channel, hi, my name is Ashikhan and I'd be really happy if you take a moment and subscribe to my channel below. So this has been a requested video since I don't know how long. I think ever since mujhe bag ka thoda bhi shauk chada tab se ye kafi zyada requested hai ki main apni bags collection dikhau. Earlier when I was in my previous home, all of these bags that I'm just going to show you and you can also see a glimpse of it, but all of these bags were literally kept in a single drawer cabinet and main acche se hi rakhti thi, but mere paas space literally wahan pe koi space nahi tha us wale ghar mein, jis ghar mein hum pehle reh rahe the. So main chahti thi ki whenever I make this video I should have a proper organized corner for all of my bags, and now that I have it, which you are going to see in a while, mere room ka favorite part is this, because I've been wanting this since a long long time, ever since mujhe bag ka shauk hua hai, which is like maybe 21 se I started collecting bags, 21 Paris trip se. Just a quick disclaimer, this is not to brag anything, this is not me showing off ya kuch bhi nahi. Aap mujhe agar jante ho to aapko pata hai main bilkul bhi ye sab nahi karne wala, iske liye video nahi bana rahi hu, but agar aap new ho to aapke liye disclaimer hai ki ye aisa kuch bhi nahi hai, ye sirf mere shauk hai that I've given to myself from my own hard earned money. Kripya karke अपने दिमाग में कुछ और तरीके के ख्याल नहीं लाए, बाकी यस बस ये थोड़ा सा डिस्क्लेमर देना था मुझे. तो मैंने अभी तक ये कैबिनेट पूरा सेट नहीं किया है, मेरे रूम भी बहुत चीजें ऐड होनी रहती है, तो अभी मैंने जस्ट रैंडमली बैग्स रख दिए, बट आई रियली वांट टू मेक दिस वीडियो माई सेल्फ, सो लेट्स बिगिन. So I got this cabinet custom made. ये मैंने Pinterest पे देखा था, बहुत ज्यादा कॉमन डिजाइन है फॉर बैग्स वाला क्लोजेट कहेंगे कि बैग स्टोरेज के लिए बहुत कॉमन डिजाइन है, तो Pinterest मुझे मिल गया था काफी ऊपर वाली इमेजेस में ही. फिर नीचे के दो कैबिनेट्स बेसिकली जो आपको दिख नहीं रहे इस फ्रेम में, दे आर नॉट वेल ऑर्गेनाइज, क्योंकि वहाँ पे अभी वो वाला सामान भी पड़ा जो मुझे यहाँ पे शेल्फ पे लगाना है. यू नो इट स्टिल फील्स अनरियल टू जस्ट बी स्टैंडिंग हियर टुडे, बिकॉज मैं पहले कैसी थी ना, मुझे बैग्स का बिल्कुल शौक नहीं था. मैं सोचती थी बैग्स पे इतना अगर पैसा खर्चा मैं बैग्स पे तो नहीं खर्चूंगी कभी भी, बट एक बार मैंने पेरिस में जाके लिया मेरा फर्स्ट बैग, लग्जरी बैग, व्हिच वाज द LV1 आई एम गोना शो यू. उसके बाद से मुझे बहुत शौक रहने लग गया एंड मैं हर ट्रिप पे मेक श्योर करती थी कि मैं एक बैग अपने आपको गिफ्ट करूँ ऐसा करके. ड्रीम कम ट्रू मोमेंट टू हैव अ होल कलेक्शन ऑफ बैग्स आई थिंक, एंड थैंक यू, आप लोगों का भी बहुत बड़ा हाथ है इस समय. अगर आप लोगों का सपोर्ट नहीं होता इस जर्नी में मुझे, तो आई डोंट थिंक मैं यहाँ तक होती. मैं हमेशा ये बात बोलती हूँ एंड प्लीज नो दैट आई एम ऑलवेज फॉर एवर ग्रेटफुल फॉर ऑल ऑफ यू. अब सेंटी नहीं होते, शुरू करते हैं. ओके सो स्टार्टिंग ऑफ विद द बैग जो टॉप पे पड़ा जो दिख नहीं रहा है, दिस इज द कोच टोट बैग दैट आई हैव. ये मैंने मुंबई से लिया था. आई गॉट माई नेम कस्टमाइज ऑन द टैग. यू कैन गेट दिस डन ऑन एवरी बैग दैट यू गेट फ्रॉम कोच, उनमें यह टैग होता है ना, आप कस्टमाइज करा सकते हो अपना नाम. एंड आई डोंट थिंक दे चार्ज यू एक्स्ट्रा, नो दे डोंट चार्ज यू एक्स्ट्रा. मुझे एक रिग्रेट है, अगर मैं कहीं वेट कर लेती मुझे बाहर से बहुत ज्यादा चीपर प्राइस पे मिल जाता जो मुझे मुंबई मिला उससे. खोल ही देती हूँ. Coming on to my most used bag ever. Like I don't think I've used any of these bags jitna maine ye wala use kiya. It is this one from Michael Kors. Casual but very nice. Like abhi bhi gold chain ki wajah se bahut formal look bhi aata, to maine bahut formal events pe bhi uthaya hai. Maine everyday use bag bhi bana liya tha isko almost. This is my everyday bag. I love this. It also has a like long string jisse aap isko sling bag bana sakte ho, but main isko aise hi carry karna prefer karti hu. Kharchne ka bilkul dukh nahi hai ki maine isko bahut vasool liya. Jitne ka liya usse zyada vasool liya maine isko. नेक्स्ट वी हैव दिस क्यूट लिटिल वन. ऐसे डस्ट बैग्स में रखती हूँ सारे बैग्स. जब मैं ना मेरे पास ड्रॉर होता था एक छोटा सा, ये सब कुछ एक ड्रॉर में पड़ा होता था, आईकिया वाले कैबिनेट ड्रॉर में सब डस्ट बैग में पड़े रहते थे एक के ऊपर एक. तो अभी सारे इसमें अच्छे से रोज क्लीन करती हूँ सबको, एंड सारे डस्ट बैग्स मैंने या तो बैग के अंदर टू से या फिर बैग के पीछे रखे मेरे सबके डस्ट बैग्स. दिस इज अ वेरी क्यूट वन फ्रॉम टाइगर मरॉन. आई होप आई एम प्रोनाउंसिंग इट राइट. इट्स टाइगर मरॉन एंड दिस इज ऑल्सो अ कस्टमाइज वन. इट हैज माई नेम ऑन इट. इनके में इनकी वेबसाइट से मैंने ऑर्डर किया था एंड इनके में इट वाज चार्जेबल. पता नहीं 500-600 रुपीज था शायद फॉर दिस कस्टमाइजेशन, बट इट्स सुपर क्यूट बैग. मैंने जितनी बार भी उठाया मुझे सबने पूछा है अबाउट इट. अनदर MK बैग, दिस फरी लिटिल क्यूट सी ब्लैक एंड गोल्ड मोमेंट. ये अगर आपने मेरे सिंगापुर ब्लॉग्स देखे हैं तो मैंने सिंगापुर से लिया था एंड मुझे बहुत यूनिक लगा, बिकॉज जहां पे भी मैंने ट्रैवल किया बिन टू आई मेड श्योर कि मैं MK एंड कोच के स्टोर्स चेकआउट करूं. आई हैड नेवर सीन दिस पीस अर्लियर इन एनी ऑफ द स्टोर, सो आई थॉट कि बहुत यूनिक सा लग रहा है, मुझे ले लेना चाहिए. अच्छा भी लगता है फॉर्मल उठाने के लिए. सो मतलब मैं इसको शोल्डर पे उठाती हूँ, यूजुअली कीप इट इन माई हैंड लाइक दिस. मुझे मैं पैरों पर ऐसे खड़ी हूँ ताकि आपको दिखाऊँ, ऐसे पकड़ती हूँ. आई हैव माई फर्स्ट एवर लग्जरी परचेज.
which is this LV bag. This I got from Paris. Also guys, good news, you know how sad I was when मेरा ये tag चोरी हो गया था Paris में या गिर गया था, जो भी हुआ था मुझे नहीं पता क्या हुआ था. मैं कितनी sad थी, मैं almost नहीं, मैं रो पड़ी थी क्योंकि हमारा बहुत चाह से लिया गया bag था. मेरा इतना first time ऐसे दिल पे वो रख के मैंने इसे बैग पे खर्चा किया था. जब लंदन गई थी तो मैंने वहाँ पे एलवी के स्टोर में ऑर्डर कर दिया था एंड अ फ्रेंड ऑफ माइन केम टू मुंबई सो ही ड्रॉप्ड इट फॉर मी. कंप्लीट फील कर रही हूँ एकदम. दिस कम्स विद अ ब्रॉड एलवी स्ट्रैप. सो ये ब्रॉड स्ट्रैप है, इस पे ब्रांडिंग है. देन अटैच इट और डिटैच इट इफ यू वांट टू जस्ट कैरी इट लाइक दिस. आप ऐसे भी कैरी कर सकते हो. दिस इज द चेन एंड ये बेसिकली ऐसे इन्होंने अटैच करके दी हुई थी ऐसे, बट मैंने अभी रिमूव करके रखी है बिकॉज ये मुझे नीडेड नहीं लगती. लिंक की तरह कैरी नहीं करना था तो मैं गोल्ड चेन करके इसको ऐसे कैरी कर लेती हूँ. दिस इज द मोस्ट स्पेशल आउट ऑफ ऑल, आई डोंट नो व्हाई, मे बी पहला है इसलिए. एंड कमिंग ऑन टू माय फरी लिटिल टेडी बियर प्राडा बैग, दिस वन अगेन आई गॉट फ्रॉम सिंगापुर. मतलब मुझे बहुत मिक्स रिव्यूज मिले थे अबाउट दिस बैग फ्रॉम माई फ्रेंड्स एंड फ्रेंड्स ऑफ फ्रेंड्स और ऑनलाइन भी कि क्या है गंदा सा बैग, बट मुझे फर्क नहीं पड़ता क्योंकि मुझे अच्छा लगा था, मुझे क्यूट लगा था तो मैंने उठाया. एंड आई ऑल्सो यूज इट अ लॉट सो आई रियली लाइक इट. इज सुपर क्यूट, नॉट सो कॉमन प्राडा बैग बिकॉज एवरीबडी हैज दैट ब्लैक वाला बैग फ्रॉम प्राडा विच इज लाइक वेरी कॉमन नाउ, सो आई डिडंट वॉन्ट टू गेट दैट. प्लस वो इससे डबल प्राइस का था और मुझे क्यूट भी ज्यादा ही लग रहा था. देखो अलग भी था एंड क्यूट भी था. उन्होंने बोला ये जैसे ही आता है ये सोल्ड आउट हो जाता है एंड उन्होंने उनके पास दो दिन पहले ही इसका स्टॉक आया था. देयर आर टू पीसेस लेफ्ट. आई हैव दिस स्लिंग बैग फ्रॉम कोच. इट्स वाइट गोल्ड एंड ब्लू. इसमें भी जैसे देखो टैग है बट इसमें कस्टमाइजेशन वाला नहीं है ये. सो ये स्लिंग है ऐसे टक टुक टुक वाला. इट्स ऑल्सो वेरी क्यूट बैग. और ये भी मैंने काफी कैरी किया. ये मैंने लिया था दुबई के आउटलेट विलेज से. ये भी मेरे ब्लॉग, ये सब मेरे ब्लॉग्स में है बट अगर आपने नहीं देखे हैं जरूर इंडिया जो ये देख रहे हो सबने ब्लॉग्स देखे हो. मैं अगेन मेंशन कर रही हूँ ये मैंने दुबई आउटलेट स्टोर से लिया था. कमिंग टू माय नेक्स्ट काउंटर व्हिच इज अ बिट कोऑर्डिनेटेड पिंक शेल्फ. बैग राइट हियर इज अ वेरी वेरी गॉर्जियस बैग एंड दिस इज नॉट अ ब्रांडेड बैग. ये मैंने लंदन में एक विंटेज थ्रिफ्ट स्टोर से लिया था. कम्स विद द गोल्डन चेन एंड आप उसको डबल ट्रिपल कर सकते हो हाउएवर यू वांट टू कैरी इट. देन कमिंग टू माय लिटिल चैकी. ये पीछे इसको देखो, ये इसमें फिट नहीं हो रहा था बैग में तो डस्ट बैग पीछे पड़े. लिटिल जैकमूज बैग. दिस इज माय फर्स्ट जैकमूज एंड द ओनली वन इन द कलेक्शन एज ऑफ येट. ये मैंने लिया था लंदन से. ये मैंने मॉल से लिया था, हैरड्स करके जो मॉल है और एक और भी मॉल है पता नहीं कौन सा, भूल गई मैं नाम. ये मैंने वहां से लिया था. मैं ये टास्क दिया था लंदन का मेरा, भूमिका को बोला प्लीज चलते हैं मुझे एक बैग तो लेना है ये जैकमूज वाला, क्योंकि मेरे को चाहिए था कि एक होम इन माई कलेक्शन फ्रॉम दिस ब्रांड ऑल्सो बिकॉज ये बहुत ट्रेंड में था, है अभी भी. ये भी एक लॉन्ग स्लिंग के साथ आता है विद अ पिंक स्ट्रिंग जो मैंने इसके अंदर रख रखा है. तो स्ट्रिंग शेप बहुत क्यूट है. एंड दिस, ये जब मैंने लिया था मैं इसको बोलती थी लव मोस्टिनो, ये मुझे बोलना भी नहीं आता था तो तुम सही बता देना मुझे कमेंट्स में. ये मैंने ऑनलाइन लिया था फ्रॉम फारफेच. फारफेच पे मैंने उस पर सीख लिया कि मैं फारफेच से कभी नहीं लूंगी क्योंकि उस पर बहुत ज्यादा एक्सपेंसिव बैग्स होते हैं जो स्टोर्स में मिलते हैं, उससे बहुत हाई रेट पे होते हैं ज्यादा. बट अब मुझे अब सुंदर बहुत लगता है, बट ये थोड़ा देखो यहाँ से टियर ऑफ भी होने लग गया है. इफ यू कैन सी, ये देखो, ये देखो यहाँ से पूरा लेदर इसका टेयर ऑफ होने लग गया है. तो मुझे इतना गुस्सा आया कि क्यों ऐसा, इतना ऐसा क्वालिटी कैसे हो सकता है कि लेदर ही उतरने लग जाए. दिस शेल्फ मैं थोड़ा नीचे कर दूंगी पर मुझे झुकना पड़ेगा गाइस. वैसे ही शेल्फ्स हैं ठीक है, बट मैं आपको बैग उठा उठा के दिखा देती हूँ क्योंकि कैमरा प्लेसमेंट में भी चेंज नहीं कर सकती. देन आई हैव दिस स्लिंग बैग अगेन फ्रॉम कोच. ये मुझे याद नहीं आ रहा मैंने कहाँ से लिया था, शायद मैंने पेरिस के आउटलेट विलेज से लिया था ऐसा लग रहा है मुझे. पेरिस के आउटलेट विलेज से लिया था. ये मुझे बहुत क्यूट लगता है, मतलब जब ज्यादा सामान भी ना कैरी कर रहा हूँ बस उठाया. इसका स्ट्रैप का कलर इज सो गुड. आई हैव दिस बैग जो आपने मुझे बहुत कैरी करे दिखा होगा, इट्स दिस वन. ये मैंने लिया था चार्ल्स एंड कीथ से. ये भी मेरे दुबई हॉल वीडियो में था जब मैंने खरीदा था. दुबई मॉल से ही चार्ल्स एंड कीथ के स्टोर है, वहाँ पे आउटलेट है, वहां से लिया था. प्यारा, मेरे पास व्हाइट पर्स नहीं था, जैसे कि आपने देखा होगा अब तक मेरे पास कोई व्हाइट बैग नहीं था तो मैंने इसको एक ही बार में पसंद कर लिया. मतलब मुझे लव एट फर्स्ट साइट हो गया था कि ये तो मैं ले ही लेती हूँ विद बिना कुछ सोचे, क्योंकि व्हाइट बहुत नीडेड रहता है हमेशा. कलरफुल बैग नहीं जाते विद आउटफिट्स. I had this sling bag. This I got from DKNY. इसका strap ऐसा है. ये भी आपने देखा होगा मेरी story पूरी में. पहन के मुझे बहुत smart लगता है. इसका strap is very very cool. Black outfit पहना ऊपर सिर्फ ये bag हो तो बड़ा मस्त लगता है. Something like this. It's just has a small logo यहाँ पे. वो टिक टिक बटन है, ये पट पट बटन. You know the rules. अंदर पड़ा इसका dust bag. याद नहीं आ रहा मुझे मैंने कहाँ से लिया. We are nearing the end, guys. We are almost there. Then I have this tiny tote. फ्रॉम माइकल कॉर्स. ये भी मैंने दुबई से लिया था जहाँ से मैंने
ये कोच वाला स्लिंग लिया था। ये मैंने क्यों लिया, बिकॉज मैंने बर्बरी पे ऐसा सिमिलर बैग देखा था, बर्बरी का, इस प्राइस से ट्रिपल प्राइस पे। ऐसा नहीं कि मैं बहुत बड़ी बर्बरी फैन हूँ, मतलब पसंद है मुझे, बट ऐसा नहीं था कि वाओ चाहिए ही चाहिए। मैंने उस टाइम ड्रॉप किया था, बट फिर मुझे सिमिलर डिजाइन में एमके पे मिला एट अ मच चीपर प्राइस। ये अभी तक मैंने इतना यूज नहीं किया है कंपैरेटिवली बाकी बैग से, बट आई एम गोना यूज इट मोर। देन कम्स द जायंट टोट बैग, दिस इज माई एयरपोर्ट टोट। ये तो मैं ऑलमोस्ट हर ट्रिप पे लेके जाती हूँ, अभी भी इसमें सामान है, मैंने सामान भी नहीं निकाला जब मैं दिल्ली से वापस आई हूँ। सो दिस इज अ ब्यूटिफुल टोट। मैंने मार्क जेकब्स के टोट बैग वाले डिजाइन बहुत देखे थे ऑनलाइन भी एंड हर जगह, बट ये डेनिम वाला पैटर्न या ये वाला डिजाइन मैंने कहीं नहीं देखा था। व्हेन आई वाज इन लंदन, जहाँ से मैंने जैकोबोस लिया था, सेम मॉल से नीचे एक बहुत ओपन सा स्टोर था जहाँ पे मल्टीपल ब्रांड्स थे, तो मुझे वहां ये दिखा एंड आई वाज लाइक ये तो मैं ले ही लेती हूँ। और इसका साइज इतना अच्छा, इट फिट्स सो मच ऑफ स्टफ, इट्स अ गुड ब्रांड, इट्स अ यूनिक डिजाइन, मेरे को बहुत पसंद है, मेरे बहुत काम आता है वो। एंड नीचे वाले शेल्फ पे आई हैव अ फ्यू बैग्स जस्ट रैंडमली केप्ट, ज़ारा H&M बैग्स हैं, तो आपको भी फटफट दिखा देती। दिस इज अ फोन स्लिंग दैट आई गॉट फ्रॉम बर्श्का, ब्लिंगी ब्लिंगी बैग दैट आई कैरी फॉर ब्लिंगी ब्लिंगी थीम्ड पार्टीज, दिस इज फ्रॉम फैशन ओवा, ब्लैक लेदर लुक बैग। ये मैंने पहले लिया था, मैंने पैरिस में उठाया था काफी, बट उसके बाद मैंने कुछ खास यूज नहीं किया। ये H&M का है, बट ये स्पेस बहुत है, मतलब यू कैन लिटरली फिल अ लॉट ऑफ स्टफ, क्योंकि ये शेप नहीं है ना जिसके आप जो डालोगे वैसी शेप ले लेगा। दिस ग्रीन स्लिंग बैग स्मॉल वन, ये मुझे बहुत क्यूट लगता है यार, ये बहुत प्रिटी बैग है। दिस इज फ्रॉम ज़ारा, स्लिंग बैग ब्राउन एंड बेज, दिस इज फ्रॉम रिवर आइलैंड, ये मुझे बुआ ने गिफ्ट किया था व्हेन शी केम फ्रॉम लंदन। दिस पिंक बैग दैट यू हैव प्रोबेबली सीन ऑन माय शॉर्ट्स, दिस इज फ्रॉम केंडल एंड काइली, ब्लैक राइनस्टोन बैग अगेन फ्रॉम ज़ारा, आई लव दिस, दिस इज सो प्रिटी। ये मैंने ग्राजिया में कैरी किया था एंड मुझे बहुत प्रिटी लगता है, ये ऐसे नहीं कैरी करने वाला, ये हाथ में ही अच्छा लगता है, ऐसे टैकी नहीं है ये वाला जो था ना डिजाइन, मेरी आंख में लग नहीं रहा है इसको देख रहे हो अभी तो, इसलिए मुझे बहुत अच्छा लगता है। ऑरेंज बैग अगेन फ्रॉम ज़ारा, दीज टू बैग्स, ओ शिट इसका थोड़ा शेप प्रॉब्लम हो गया, दीज आर द सेम बैग्स इन डिफरेंट कलर्स। ये एक मुझे पी आर में आया था फ्रॉम अ पेज, तो मुझे बहुत अच्छा लगा था, मैंने नीचे अभी यहीं पे रखा है। वन, ये मेरा बहुत पुराना बैग है, मैंने इस वीडियो में अगर आपको याद होगा ये उस वीडियो से है, 100 बार तो बोल दिया, आई एम सॉरी, बट ये मैंने मम्मी के साथ जो वीडियो बनाई थी गेस द प्राइस एंड आई विल बाय इट फॉर यू, उसमें से ये बैग है, मम्मी ने मेरे को ही गिफ्ट कर दिया था वापस, है क्यूटी पाए। दिस इज फ्रॉम स्टीव मैडन, अभी भी मुझे बहुत पसंद है ये, मतलब कितना फंकी सा बैग है, इसकी थोड़ा शेप खराब होना स्टार्ट हो गया, इसको मैं कुछ फिल करके रखूंगी इसे, बट इतना कलरफुल पॉपी फंकी सा बैग है ना, मुझे बहुत अच्छा लगता है। ये तो बीडेड ब्लैक हार्ट बैग, दिस इज अगेन फ्रॉम एन इंस्टाग्राम पेज। सो गाइज दैट वॉज इट फॉर माई entire bag collection as of yet. I hope you liked it and this was like a very very requested video. I hope you enjoyed watching this and if you did, don't forget to like, share and subscribe to my channel and I'll be back in my next video. Bye.